आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्गों और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम जिला बिजनौर, कस्बा नूरपुर के पास फतेहाबाद गांव में आए हैं। नूरपुर से फतेहाबाद रोड पर विपिन कुमार जी का कड़कनाथ मुर्गे का फार्म है। तो आज उनसे हम कड़कनाथ के बारे में जानकारी लेंगे कि कड़कनाथ किसान के लिए कितना फायदेमंद है। तो चलिए देखते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। विपिन कुमार जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। धन्यवाद। ये जो आपने कड़कनाथ, जो कि झाबुआ डिस्ट्रिक्ट से इसकी पहचान है, ये इस चिकन का जो फार्म आपने खोला, तो ये मतलब क्या आइडिया है आपको, कहाँ से आपको ये जानकारी मिली, कैसे कैसे स्टार्टिंग की आपने इसकी? हमने सोचा कुछ अलग करने की कोशिश की जी। तो हमें क्या समझ में आया कि मार्केटिंग जो है, मतलब इसकी बीमारी की वैल्यू और देखते हुए हमने कहा इसमें कोई अलग ही काम किया जाए। अच्छा अच्छा। तो इसके कई सारे कड़कनाथ के बहुत सारे फायदे हैं। अच्छा जी। हाँ जी। तो इसलिए हमने ये सोचा कि कोई नया काम किया जाए, क्योंकि हमारे यहाँ पे था भी नहीं उत्तर प्रदेश में। हाँ, यहाँ आसपास कहीं भी कड़कनाथ का कोई वो नहीं है। हाँ, तो हमने सोचा कि कड़कनाथ का एक मुर्गा पालन किया जाए। जी। तो ये सोचते हुए फिर आपने ये फार्म स्टार्ट किया। तो जैसे कि ये आपने शेड बनाया है इनके लिए, तो ये शेड आपका कितने बाई कितने का है? ये हमारा जो है, ये क्या नाम है, 80 फीट लंबा है जी, और 30 फीट चौड़ाई है इसकी। अच्छा, 80 फीट लंबा है और 30 फीट चौड़ाई है। दूसरा क्या कि ये 10 बाई 10 में आपके 100 पक्षी रह सकते हैं। अच्छा, मतलब जो 10 बाई 10 की जगह है, हाँ, उसमें 100 वर्ड रह सकते हैं, जो कड़कनाथ के। हाँ, ये रह सकते हैं। जी। तो जैसे कि आपने ये पूरा स्ट्रक्चर बनाया, हाँ आपका इस स्ट्रक्चर पे क्या खर्चा आया था? खर्चा वो 1.5 लाख के समथिंग हमारा स्ट्रक्चर में। स्ट्रक्चर में जो है 1.5 लाख, क्योंकि हमने ये पक्का सेट तैयार किया था। जी। हाँ, नहीं मना कि कड़कनाथ के लिए कहते हैं कि टेम्परेरी में भी हो सकता है। टेम्परेरी में हो सकता था, हमारा ये है, ये पक्षी उड़ता है। जी। हाँ, ये थोड़ा 8 फीट की हाइट तक उड़ सकता है। अच्छा, ये मतलब इतना उड़ जाता है। तो इसलिए आपने ये जो है पक्का सेट बनाया है। हाँ, देखो ये बच्चा भी आ गया है पास में। हाँ, ये मतलब बहुत फैमिलर हैं। हाँ, कि मतलब ये हमारे पास ही आ गए। हाँ, इन्हें पता है। हाँ, ये मतलब ऐसे नहीं कि मतलब जैसे दूसरे हैं डरते हैं या क्या है, ये सोचते हैं कुछ खाने को हरी घास मिलेगी, तो ये इसलिए पास में आ चुका है। अच्छा अच्छा। हाँ। तो जैसे कि आपने ये कड़कनाथ का काम किया और पक्का शेड बनाया, तो उसके बाद आपने जो है यहाँ जैसे इसमें कोई दिक्कतें आई? नहीं, दिक्कतें तो खोर ऐसा शुरू में तो थोड़ा सा आती है जी, उसके बाद फिर कोई दिक्कतें नहीं आई। हाँ, जब इनके इन्वायरमेंट को, इनके सिस्टम को समझ हाँ, लोग बाग जब धीरे धीरे समझने लगते हैं तो उसकी वैल्यू को और जाकर बढ़ती है। तो मतलब जैसे कि आप अब इन्हें दाना खिला रहे हैं, फीड जो है? हाँ, फीड है। अच्छा, ये फीड पे है, टोटल फीड पे है? फीड पे है टोटल। अच्छा, और ये जैसे कि अपना जो वेट गेन करता है, हाँ जी, मतलब एक मुर्गा जैसे मान लिया 1 किलो का होना है, हाँ, तो वो 1 किलो का कितने टाइम में हो जाता है? 1 किलो का आपका हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 4.5 महीने के आसपास में। अच्छा, 4.5 महीने के आसपास में। तो आपने ये एवरेज लगाया कि टोटल जो खर्चा है, टोटल जो इस पे खर्चा है 1 किलो होने तक, वो खर्चे का आपने अंदाजा किया है कभी? वो एक पक्षी का आपको 1 रुपए प्रतिदिन के हिसाब से। अच्छा, हाँ, 1 रुपए प्रतिदिन के हिसाब से खर्चा, मतलब खर्चा आता है। हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ। तो अब 1 से 1.5 रुपए तक, 1 से 1.5 रुपए प्रतिदिन के हिसाब से खर्चा आ जाता है। हाँ, खर्चा आ जाता है। हाँ। तो अब आपने इसमें जो इस टाइम आपके फार्म में है, वो कितने बर्ड्स हैं? अभी हमारे फार्म में यहाँ 650 के बर्ड्स। अच्छा, 650 पक्षी हैं आप? 650 पक्षी हैं। तो इनमें मतलब मुर्गियाँ कितनी हैं और मुर्गे कितने हैं, कुछ अंदाजा है? मुर्गियाँ भी कम से कम 400 के आसपास हैं। अच्छा, 400 मुर्गियाँ हैं, 200 मुर्गे हैं, 200-250 मुर्गे हैं। इसमें क्या होता है, 100 मुर्गियों पे 10
मेल काम करते हैं, 10 अच्छा, मुर्गे। मतलब जो है जो कैलकुलेशन है, हाँ। 100 फीमेल होंगी हाँ, तो 10 मेल होंगे, 10 मेल होंगे। तब जो है इनका हाँ, प्रोडक्शन वगैरह जो है प्रोडक्शन सही में चलेगा। सही चलेगा, क्योंकि इसमें जो है क्षमता ज़्यादा है मतलब। अच्छा, हाँ। तो जैसे कि ये हमारे एरिया के लिए, ये जो है यहाँ के एरिया के लिए बिल्कुल नई चीज़ थी। हाँ जी। तो जब आपने पहली बार किया तो लोगों की तरफ से कैसा रेस्पॉन्स था? लोगों की तरफ से कोई, उन्हें तो ये था कि पता नहीं कौन सा पक्षी है, क्या चीज़ है क्या नहीं, जी। इसके बारे में हमने पढ़ा था मध्य प्रदेश के बारे में कि मतलब केन में शिवराज सिंह चौहान में और जी रमन सिंह में, इसमें कड़कनाथ के ऊपर चल रहा है। कुछ सर्च भी करा जा रहा था कि कैंसर के लिए अच्छा साबित हो सकता है, और अभी भी इसका प्रयोगशाला में मेरे ख्याल से वो चल रहा है सर्च। सफ़ेद दाग जो होता है उसके अच्छा, लिए कारगर है। अच्छा, ये उसके लिए जो है बहुत अच्छा, मतलब मेडिसिन वैल्यू है इसकी। इसकी मेडिकल वैल्यू बहुत ज़्यादा है। कैंसर से भी लड़ने का रोधक क्षमता रखता है जी। और जी आपके जो मेडिसिन की मतलब ये लगा लो आप, इसमें काफ़ी सारे फायदे हैं इसके। मेडिसिन के बारे में तो काफ़ी सारे फायदे हैं, बीपी, शुगर जी, कैंसर, और जी आपको फैट फ्री है। फैट फ्री है, और गुप्त रोगों के लिए भी काफ़ी अच्छा है। हाँ, व्याग्रा वगैरह जैसी हाँ, शक्तियाँ इसके अंदर बताई अंदर गई है। हैं। इसमें आयरन की मात्रा काफ़ी है। अच्छा अच्छा। हाँ। तो जैसा कि मैं पहली बार ये देख रहा हूँ, हाँ। जैसा कि मैं YouTube पर या और कहीं हम सर्च करते हैं, देखते हैं, तो ये बताया गया है कि जी इसका जो मतलब अंदर का मीट है वो भी काला है। हाँ, वो भी ब्लैक होता है, बिल्कुल, ये जेड ब्लैक श्योर है, हाँ, जेड ब्लैक जेड होता ब्लैक। है। मैं आपको दिखाता हूँ जी। इसका क्या है, ये सर क्या है, जेड ब्लैक है। अच्छा इसकी कलकी भी ब्लैक है जी। ये भी ब्लैक है, हाँ, और इसकी इसके पैर चोंच जो है। है, नाखून सब ब्लैक है। जी जी। इसकी खासियत यही है। अच्छा। हाँ, ये टोटल जेड ब्लैक है। इसमें भी कई वीड आती हैं जी। हाँ, और पंख भी चमक है इसमें। हाँ, एकदम से शाइनिंग है इसके शाइनिंग पंखों है। पर। इसकी पहचान यही है कड़कनाथ, इसमें आयरन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है। जैसे कि इसका कहते हैं कि इसकी हड्डियां भी ब्लैक होती हैं। हड्डियाँ तो ब्लैक नहीं होती, मगर मांस इसका ब्लैक ही होता अच्छा, है। जो मीट है वो जो ब्लैक है होता ब्लैक है, बिल्कुल। ब्लैक होता है। ठीक है, अब आप इसे छोड़ दें जरा। आप अब इसे इतने दिन से इस कड़कनाथ को पाल रहे हैं, हाँ जी। और आपको अब इसके बारे में सभी जानकारी हो गई हैं, हाँ जी। और सब इसके पहलू आपने देख लिए हैं। बिल्कुल। तो आपने चिकन के तैयार होने का जो 1 किलो वेट का है वो 4-4.5 महीने का टाइम बताया। तो जैसे मुर्गियां होती हैं, तो मुर्गियां अंडे कितने दिन बाद देती हैं, उनका टाइम क्या है? मुर्गियाँ अंडे पे जो प्रोसीजर है इसका, वो 5.5 महीने के बाद ही आता है। अच्छा, जो हम बच्चा लेंगे तो वो बच्चा 5.5 महीने बाद प्रोडक्शन पे आएगी, अंडे देना शुरू अंडा करेगा। शुरू देना। अब जब अंडे की बात आ गई है तो सवाल ये भी उठता है कि अंडा आज की तारीख में और अपने यहाँ, क्योंकि हमारे यहाँ इसे कोई जानता नहीं है अभी, नहीं जानता। तो अंडा जो है यहाँ पे कितने रुपए का सेल हो रहा है? अंडा हमारे यहाँ पे 40 तक चला जाता है कड़कनाथ का। अच्छा, जो कड़कनाथ का अंडा है वो 40 रुपए का आप सेल कर रहे हैं? सेल चला जाता है। अच्छा अच्छा। तो जैसे कि आपने बताया 1 किलो चिकन आपका 4.5 महीने में तैयार हो गया, तो वो आप 1 किलो चिकन वेट के हिसाब से जैसे देते हैं, तो वो आपका कितने रुपए में सेल हो रहा है? ये हमारा करीब 750-800 रुपये में चला जाता है। अच्छा, 750-800 रुपये का आपका जो है सेल हो जाता सेल हो जाता है है। जी। तो अब तक तो जो भी इसकी अच्छी बातें थी वो आपने बताई कि भाई इसका मतलब कम खर्चे में, कम उसमें हो जाता है। आपने ये भी बताया कि ये घास भी बहुत अच्छी तरह खाता है। घास में हरी सब्जी वगैरह कुछ भी खा सकता है, बहुत इसकी यही खासियत है। ये फीड भी उतना ही खाता है जितनी इसको भूख होती है। हाँ, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा हाँ, कि चोंच मारता रहेगा बॉलर की तरह, ये ऐसा नहीं है। ये कड़कनाथ है, उतनी मात्रा में खाएगा जितनी भूख है इसे। अच्छा अच्छा। हाँ, उतना ही फीड लेगा। आप ये हरी सब्जी कोई सी भी हो, पालक सालक मेथी वगैरह कुछ भी खा सकता है XYZ। हाँ, जैसे मूली के पत्ते मूली के पत्ते भी जो सब्जी की वेस्टेज है वो खा सकता भी है। सब खा सकता है। गोभी वगैरह के फूल वगैरह जो भी है, कुछ उसके वेस्टेज वगैरह सब खा सकता है। हाँ, तो मतलब इसलिए किसान के फायदे की चीज़ है। बहुत फायदे की चीज़ है। इसकी मेडिकल वैल्यू बहुत ज़्यादा है काफ़ी। लोगों अच्छा। अभी जागृत नहीं है, जब धीरे धीरे समझने लगेंगे तो बहुत इसकी डिमांड बढ़ जाएगी। डिमांड इसकी बहुत ज़्यादा बहुत बढ़ बढ़ जाएगी। जाएगी। अच्छा, अब जैसे आपने डिमांड की बात की,
तो अब जैसे आपके यहाँ प्रोडक्शन अंडे का भी हो रहा है और आप चिकन भी तैयार कर रहे हैं, कड़कनाथ के जो मुर्गे हैं वो भी आपके तैयार हैं। हाँ जी। तो क्या उनकी अंडे की और चिकन की सेल में आपको कोई दिक्कत है? नहीं, अब लोगों को पता चलने लगा इसका, क्योंकि अब लोग बाग जैसे सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव हो गए जी, तो उसके अब जरिए जानने लगे कड़कनाथ क्या चीज़ है जी। तो अब वो कड़कनाथ का फार्म देखते ही वे खुद ले आते हैं कि यार मुर्गा हमें कड़कनाथ का चाहिए, हमें अंडे चाहिए। तो वे अब इतना वो डिस्कस नहीं करते रेट के ऊपर। हाँ, रेट के बारे में इतना वो करें कि तो वे खुद से ले जाते हैं यहाँ से। अच्छा अच्छा। तो विपिन कुमार जी, आप जैसे इतने दिन से ये कड़कनाथ का काम कर रहे हैं, तो आप इससे कितने खुश हैं और किसान भाइयों से क्या कहना चाहेंगे इसके पालने के बारे में? मैं तो यही कहना चाहूँगा किसान भाइयों से, मैं कोई नुकसान नहीं है जी। ये हमारे खेती ये जो पालन है बहुत अच्छी चीज़ है कड़कनाथ। इसके कई सारे फायदे भी हैं लोगों को जी। हाँ, तो आप जो एक क्या नाम है इससे जो खेती के जरिए इसे भी पाल सकते हो। हाँ, मतलब खेती के साथ साथ जो ट्रेडिशनल खेती कर रहे हैं उसके साथ साथ अगर आप कड़कनाथ पालेंगे तो आपको अच्छी इनकम होगी। तो विपिन कुमार जी, ये कड़कनाथ के बारे में जानकारी देने के लिए किसान भाइयों को आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो किसान साथियों, आपने विपिन कुमार जी से कड़कनाथ के बारे में जानकारी ली। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं, जिससे कि नई से नई जानकारी आपके पास पहुंच सके सबसे पहले। तो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से।